सिकाड़ा अपना ज्यादातर जीवन जमीन के नीचे दबे हुए पेड़ की जड़ों से रस चूसते हुए बिताते हैं और साल दर साल अरबों छिपे रहते हैं, अंधेरे में धीरे धीरे बढ़ते हैं। फिर 17 साल बाद वे सभी बाहर रेंगना शुरू कर देते हैं। अरबों एक साथ निकलते हैं, पेड़ों, बाड़ों और सड़कों को ढक लेते हैं और हर मादा पेड़ की टहनियों में सैकड़ों अंडे देती है। जब अंडे फूटते हैं तो नन्हे बच्चे जमीन पर गिर जाते हैं और मिट्टी में खुदाई करते हैं और इस पूरे चक्र को फिर से शुरू करते हैं।